दोस्तों साल 1997 में साइंटिस्ट को दोस्तों समुद्र से कुछ अजीब सी आवाज़ सुनाई देती है। और दोस्तों ये आवाज़ इतनी ज़्यादा स्ट्रांग होती है कि लगभग ये 5000 किलोमीटर दूर से सुनाई दे रही होती है। और दोस्तों सबसे शॉकिंग बात, ये जो आवाज़ थी ये किसी नॉन एनिमल की पॉसिबल ही नहीं है। तो कुछ लोग कहते हैं ये जो आवाज़ थी ये कोई जायंट क्रीचर की थी, और दोस्तों कुछ लोग कहते हैं ये जो आवाज़ है सी मॉन्स्टर की थी। मगर दोस्तों सच क्या है? सच काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है। दोस्तों ये कहानी है द ब्लूप की, एक ऐसी मिस्टीरियस साउंड जो बस एक डिबेट का टॉपिक है। लोग दोस्तों इसके बारे में बात करते हैं मगर इसका असली सच किसी को नहीं पता। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे द ब्लूप साउंड का रियल सच और ये आवाज़ जो है आखिर कहाँ से आई थी समुद्र से। दोस्तों हम स्पेस से भी कम समुद्र के बारे में जानते हैं। दोस्तों ये जो लाइन है एक सिर्फ एक स्टेटमेंट नहीं है, ये एक रियलिटी है। क्योंकि दोस्तों हमने स्पेस में काफ़ी सारी सैटेलाइट भेजी हैं और हमें काफ़ी सारे प्लैनेट की पिक्चर्स मिली हैं। मगर दोस्तों अगर बात करें समुद्र की तो हमारे अर्थ में लगभग 70% हिस्सा जो है समुद्र से घिरा हुआ है। और दोस्तों लगभग 80% समुद्र जो है वो अभी तक अनएक्सप्लोर है। मतलब दोस्तों हमारी अर्थ का मेजर हिस्सा अभी तक एक्सप्लोर ही नहीं किया गया है। अब दोस्तों सोचिए डीप ओशन में क्या कंडीशन होती होगी। दोस्तों जैसे जैसे हम ओशन के नीचे जाएंगे अब वहाँ का प्रेशर बहुत तेजी से बढ़ता है। और दोस्तों लगभग 1000 मीटर के बाद हमारी जो बॉडी है वो सर्वाइव भी नहीं कर सकती समुद्र के नीचे। और दोस्तों लगभग 5000 मीटर से 8000 मीटर के बीच में दोस्तों इतना प्रेशर होता है कि वो स्टील को भी बेंड कर सकता है। दोस्तों इस जगह पर ना तो कोई सनलाइट होती है ना ही कोई विजिबल चीज़ होती है, बस दोस्तों अंधेरा ही अंधेरा रहता है। और दोस्तों यहाँ का टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा लो होता है और क्लाइमेट जो है काफ़ी ज़्यादा हार्श रहता है। इनफैक्ट दोस्तों जितने भी एनिमल्स और फिश यहाँ सर्वाइव कर रहे होते हैं उनका रहने का तरीका भी एकदम अलग रहता है। दोस्तों साइंटिस्ट इस जगह को एलियन वर्ल्ड कहते हैं। और दोस्तों एलियन वर्ल्ड कहना काफ़ी ज़्यादा वैलिड है क्योंकि दोस्तों यहाँ के जो क्रीचर्स है वो काफ़ी ज़्यादा अजीब तरह से बिहेव करते हैं। उनके पास दोस्तों खुद की लाइट होती है और वो खुद लाइट एमिट करते हैं, क्योंकि दोस्तों इतने नीचे लाइट का कोई सोर्स बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट दोस्तों साइंटिस्ट भी मानते हैं कि इतने गहरे पानी में ऐसे काफ़ी सारे क्रीचर ऐसे भी होंगे जो आज तक कभी एक्सप्लोर ही नहीं किए गए हों। तो दोस्तों सोचिए अगर किसी अननोन जगह से एक अननोन साउंड है तो उसे कोई कैसे इग्नोर कर सकता है। और फिर दोस्तों वही हुआ साल 1997 में। एक ऐसी आवाज़ दोस्तों जो एक्सपेक्ट ही नहीं की गई थी, जिस साउंड को दोस्तों समझना आज भी एक मिस्ट्री का पार्ट बना हुआ है। दोस्तों यूएस की मेजर साइंटिफिक एजेंसी है नेशनल ओशनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन। दोस्तों इनका काम होता है ओशन को स्टडी करना, क्लाइमेट को मॉनिटर करना और दोस्तों अंडर वाटर स्टडी को ट्रैक करना। और दोस्तों इस पर्पस के लिए इन्होंने काफी सारे माइक्रोफोन्स जो हैं ओशन में दोस्तों इंस्टॉल किए हैं, जिसे दोस्तों कहा जाता है हाइड्रोफोन्स। दोस्तों ये जो माइक्रोफोन्स होते हैं ये नॉर्मल माइक्रोफोन्स नहीं होते हैं, ये काफी ज्यादा स्पेशली डिजाइन होते हैं समुद्र के नीचे की आवाज को ट्रैक करने के लिए। इन माइक्रोफोन्स का दोस्तों काम होता है सबमरीन को ट्रैक करना, ओशन के अंदर अर्थक्वेक को मेजर करना और काफी सारी फ्रीक्वेंसी वाली साउंड को मेजर करना जो समुद्र के नीचे आती रहती हैं। और फिर दोस्तों इन हाइड्रोफोन्स ने काफी ज्यादा स्ट्रेंज आवाज को नोटिस किया। साइंटिस्ट को दोस्तों पहले लगा कि ये जो आवाज़ है एकदम नॉर्मल है, लेकिन दोस्तों जब बाद में उन्होंने क्लोजली डेटा को एनालाइज किया तो दोस्तों उन्हें रियलाइज़ हुआ कि जो साउंड है बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है। ये जो दोस्तों साउंड थी ये लो फ्रीक्वेंसी की थी और ये ग्रेजुअली बिल्ड हो रही थी। और दोस्तों ये धीरे धीरे अपने आप ही फेड हो गई, बिल्कुल दोस्तों एक लिविंग ऑर्गेनिज्म की तरह। इस साउंड का दोस्तों तभी नाम द ब्लूप पड़ा। और दोस्तों साइंटिस्ट ने मेजर किया है जो साउंड आई थी लगभग 5000 किलोमीटर दूर से आई थी। अब दोस्तों सोचिए 5000 किलोमीटर दूर ओशन में कोई इतनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली साउंड आ रही है, तो दोस्तों ये जो साउंड निकली होगी ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल सोर्स से निकली होगी। दोस्तों यहीं से एक इंटरेस्टिंग चीज़ आ जाती है कि अगर कोई साउंड इतनी ज़्यादा पावरफुल है तो जो उसका सोर्स होगा वो भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होगा। मतलब कि दोस्तों जो साउंड जहाँ से निकली थी वो काफ़ी ज़्यादा अननोन चीज़ से निकली थी। दोस्तों साइंटिस्ट ने इस साउंड को सबसे पहले कंपेयर किया ब्लू व्हेल से, क्योंकि दोस्तों ब्लू व्हेल हमारे वर्ल्ड का बिगेस्ट क्रीचर है। मगर दोस्तों ब्लू व्हेल जैसा क्रीचर भी इतनी ज़्यादा पावरफुल साउंड नहीं प्रोड्यूस करता। दोस्तों द ब्लूप साउंड जो थी वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थी। तो दोस्तों इमेजिन करिए कि जिस क्रीचर ने इस साउंड को प्रोड्यूस किया होगा वो कितना बड़ा होगा। दोस्तों इंटरनेट पे काफ़ी सारी थ्योरीज जो एक्सप्लोर हो गई। किसी ने दोस्तों कहा एक जायंट क्रीचर है, और दोस्तों किसी ने कहा जो साउंड प्रोड्यूस की वो किसी सी मॉन्स्टर ने प्रोड्यूस की है। इनफैक्ट दोस्तों काफ़ी लोगों ने ये भी कहा कि जो साउंड प्रोड्यूस की थी वो एलियन से प्रोड्यूस की थी। दोस्तों साइंटिस्ट ने इस साउंड का एनालाइज किया। दोस्तों सबसे पहले उन्होंने साउंड का पैटर्न स्टडी किया। तो साइंटिस्ट को ये लगा कि ये चीज़ जो बायोलॉजिकली पॉसिबल नहीं है। मतलब दोस्तों कोई नॉन क्रीचर इतनी पावरफुल साउंड प्रोड्यूस नहीं कर सकता। इसलिए दोस्तों उन्होंने काफ़ी ज़्यादा और भी केसेस को स्टडी किया। फिर दोस्तों साइंटिस्ट जो है एक आउटकम पे आए कि नेचुरल फिनोमेना, और यहाँ दोस्तों एंटर होता है आइसक्वेक। दोस्तों हमारे ओशन में खासकर अंटार्कटिका के पास काफ़ी ज़्यादा ग्लेशियर मौजूद है। और दोस्तों जो ग्लेशियर है वो आपस में मेल्ट होता रहता है और कोलैप्स होता रहता है। और दोस्तों कोलैप्स के टाइम ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल साउंड प्रोड्यूस करता है। इस फिनोमेना को दोस्तों कहते हैं आइसक्वेक। और दोस्तों इस प्रोसेस में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर जो रिलीज होता है, जो दोस्तों वाटर के थ्रू प्रोपोगेट करता है, क्योंकि दोस्तों वाटर जो है वो साउंड को इसलिए ट्रांसमिट कर सकता है अपने अंदर। और दोस्तों साउंड
काफ़ी दूर तक ट्रेवल कर सकती है। साइंटिस्ट ने दोस्तों द ग्लूप को जब नोटिस किया था तो वो एंटार्क्टिका के पास ही नोटिस किया था। तो दोस्तों वो इसी आउटकम पे आए कि ये जो साउंड है ये एंटार्क्टिका के आइसक्विक से निकली है, यानी कि जो ग्लेशियर है उसके कोलैप्स होने से ये साउंड प्रोड्यूस हुई है। मगर दोस्तों स्टोरी यहीं खत्म नहीं होती। एक यहाँ पर ट्विस्ट यह आता है कि साइंटिस्ट ने उस टाइम पे आइसक्विक जो हुए थे उनको भी एनालाइज किया और दोस्तों जो डेटा था वो साउंड से एक्जैक्टली मैच नहीं कर रहा था। मतलब दोस्तों अभी भी एक तरह से ये जो मिस्ट्री है अभी तक अनसॉल्व्ड है और दोस्तों इसी वजह से डिबेट चलती है। काफ़ी लोग कहते हैं कि ये जो साउंड है मॉन्स्टर या किसी सी क्रीचर की थी, मगर दोस्तों साइंटिस्ट ये कहते हैं कि ये जो साउंड है ये ग्लेशियर की थी, जो ग्लेशियर के टूटने से आई थी। मगर दोस्तों 100% सच क्या है वो अभी तक किसी को नहीं पता चला। तभी दोस्तों जो साउंड है वो वर्ल्ड की वन ऑफ द बिगेस्ट मिस्ट्री में से एक है। दोस्तों आपको क्या लगता है साउंड के बारे में, आप भी नीचे कमेंट करिए और वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक करिए और दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम ऐसे मज़ेदार और मिस्टीरियस वीडियो बनाते रहते हैं। थैंक यू।